जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय माँ गंगे, हर हर गंगे। संगत जी, गंगा जी पावनी पवित्र गंगा माँ सब के लिए एक समान है। हर जीव, हर जंतु, हर व्यक्ति, हर इंसान यहाँ पे आके जल ग्रहण कर सकता है, अमृत पी सकता है। गंगा माँ किसी को मना नहीं करती, वो सब के लिए है। गंगा जी की कृपा हम सब के ऊपर इसी तरह से बनी रहे और हम सबको भी कोशिश करनी चाहिए कि गंगा माँ का जल पवित्र रखें। अगर हम यहाँ आएँ तो कभी अपने कपड़े ना धोएं, सिर्फ स्नान करें और अपने आप को पवित्र करें।